अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम शेर और आप देख रहे हैं टेक लैब। आज हम अनबॉक्स करेंगे इन्फिनिक्स हॉट 50i को। इन्फिनिक्स की हॉट सीरीज जब लॉन्च हुई थी तो मैंने इसका टॉप मोस्ट वेरिएंट इन्फिनिक्स हॉट 50 प्रो प्लस आपको शो कर दिया था। जो आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं वो है इन्फिनिक्स हॉट 50i। 6GB 128GB मेमोरी के साथ 32,999 रुपए के रिटेल प्राइस में ये मोबाइल फोन रखा गया है। 33,000 में ये मोबाइल फोन हमें क्या क्या ऑफर करता है, इसके बॉक्स में क्या क्या है, सभी कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो मैं अपने इस चैनल पर यूज मोबाइल फोन की परफॉर्मेंस, यूज मोबाइल फोन की प्राइसेस और न्यू मोबाइल फोन की अनबॉक्सिंग करता रहता हूं। अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें। तो हम वक्त जाए के बगैर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेट्स गो। बॉक्स के ऊपर आप देखिए तो आपको इन्फिनिक्स की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। हॉट 50i लिखा हुआ है। 48 मंथ ऑफ स्मूथनेस को मेंशन किया गया है। 12GB रैम, 128GB मेमोरी। अगर आप पहली झलक में देखें तो आपको ये 12GB लगेगा, लेकिन इसके नीचे लिखा हुआ है 6+6GB, मतलब 6/128 में ये वेरिएंट हमारे पास मौजूद है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। ऑल न्यू 6.7 इंच का पंच होल डिस्प्ले आपको इस मोबाइल फोन में देखने को मिलता है। डुअल स्पीकर है विद अल्ट्रा वॉल्यूम को। हमारे पास जो कलर मौजूद है वो है टाइटेनियम ग्रे कलर। बॉक्स को कर लेते हैं ओपन। जैसे बॉक्स को ओपन करते हैं तो आपको इसके ऊपर डिवाइस देखने को मिलती है। डिवाइस पर भी वही मेंशन किया गया है जो बॉक्स के ऊपर मेंशन किया गया है। डिवाइस को रखते हैं साइड पर, देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या चीजें मौजूद हैं। बॉक्स के अंदर आपको एक कवर देखने को मिलता है। बम्पर केस कवर आपको देखने को मिलता है जो साइड्स को कवर नहीं करता। एक पिन आपको इसके अंदर देखने को मिलती है। 18 वाट का फास्ट चार्जर आपको इस मोबाइल फोन में देखने को मिलता है। टाइप ए टू टाइप सी डेटा केबल आपको इस मोबाइल फोन में देखने को मिलती है। बॉक्स को करते हैं साइड पर। बात करते हैं इस डिवाइस की। दिस इज इन्फिनिक्स हॉट 50i। मोबाइल फोन को कर लेते हैं ऑन। अगर आप इसके डिजाइन को देखें तो डिजाइन काफी ही ज्यादा आपको खूबसूरत देखने को मिलता है। बैक पर डुअल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलता है। इधर इन्फिनिक्स की ब्रांडिंग आपको देखने को मिलती है। मोबाइल का डिजाइन जो है वो काफी ही ज्यादा खूबसूरत और स्लिम आपको देखने को मिलता है। अगर आप साइड पर देखें तो आपको पावर बटन और वॉल्यूम बटन देखने को मिलता है। तो फिंगरप्रिंट सेंसर इसका इसी बटन के ऊपर मौजूद है। नीचे की जानब आपको स्पीकर ग्रिल्स, टाइप सी पोर्ट और हेडफोन जैक देखने को मिलता है। इस साइड पर आपको सिम स्लॉट एक देखने को मिलती है। ऊपर की जाने भी आपको स्पीकर ग्रिल्स देखने को मिलती है। अगर आप इसके डिस्प्ले की बात करें तो डिस्प्ले इसमें आपको IPS LCD देखने को मिलती है। ब्राइटनेस की बात करें तो ब्राइटनेस इसकी काफी ज्यादा ब्राइट रखा गया है। इस मोबाइल फोन को 500 निट्स पीक्स की ब्राइटनेस आपको ये मोबाइल फोन प्रोवाइड करता है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको इस मोबाइल फोन के अंदर देखने को मिलता है। IPS LCD को इस मोबाइल फोन में इस्तेमाल किया गया है। 6.7 इंच का बड़ा डिस्प्ले आपको इस मोबाइल फोन में देखने को मिलता है। अगर हम इसके डिस्प्ले की रेजोल्यूशन की बात करें तो 720 to 1600 इसके डिस्प्ले की रेजोल्यूशन है। और मजे की बात यह है कि आपको इस मोबाइल फोन के अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। हम इसके प्लेटफॉर्म की बात करें तो आपको इसके अंदर एंड्रॉइड वर्जन 14 देखने को मिलता है। मीडियाटेक हीलियो G81 का प्रोसेसर आपको इस मोबाइल फोन में देखने को मिलता है और तकरीबन 2.5 लाख के करीब ये मोबाइल फोन स्कोर देता है। PUBG पर स्मूथ पर अल्ट्रा फ्रेम रेट आपको इस मोबाइल फोन में देखने को मिलता है। मेन कैमरा इसका 48 मेगापिक्सल आपको देखने को मिलता है। कैमरा आपको वीडियो, शॉर्ट वीडियो, ब्यूटी, पोर्ट्रेट, सुपर नाइट मोड वगैरह आपको इस मोबाइल फोन में देखने को मिलता है। और वीडियो ये 2K 30 FPS पर रिकॉर्ड करता है। अगर हम इसके फ्रंट कैमरा की बात करें तो फ्रंट कैमरा आपको 8 मेगापिक्सल इस मोबाइल फोन में देखने को मिलता है। फ्रंट कैमरा में ब्यूटी, पोर्ट्रेट, वाइड सेल्फी वगैरह के ऑप्शन आपको इस मोबाइल फोन में देखने को मिलते हैं। 2K 30 FPS पर फ्रंट कैमरा से भी ये वीडियो को रिकॉर्ड करता है।
बैक कैमरे की क्वालिटी इस मोबाइल फोन की काफी ज्यादा अच्छी है। बैक कैमरा इसका 48 मेगापिक्सल का है और फ्रंट कैमरा इसमें आपको 8 मेगापिक्सल को देखने को मिलता है। अगर हम इसकी बैटरी की बात करें तो 5000 mAh बैटरी इस मोबाइल फोन के अंदर लगाई गई है। 18 वाट का फास्ट चार्जर ये मोबाइल फोन सपोर्ट करता है। तो मोबाइल की अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें तो मोबाइल की परफॉर्मेंस काफी ज्यादा अच्छी है। इंडोर आउटडोर दोनों में आपको इसकी ब्राइटनेस अच्छी देखने को मिलती है। 20 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इस मोबाइल फोन के अंदर मौजूद है। डिस्प्ले की ब्राइटनेस काफी ज्यादा अच्छी लगती है मुझे तो। अगर हम इसके मोबाइल फोन के स्पीकर्स की बात करें तो स्पीकर क्वालिटी इसकी अच्छी है। अगर हम इस मोबाइल फ़ोन की फाइनल बात करें तो इसका प्लेटफॉर्म की परफॉर्मेंस भी अच्छी है इस मोबाइल फ़ोन की। डिस्प्ले की क्वालिटी भी इस मोबाइल फ़ोन की अच्छी है क्योंकि 120 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ आपको इस मोबाइल फ़ोन में डिस्प्ले देखने को मिलता है। और मज़े की बात है कि आपको इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन भी इस मोबाइल फ़ोन में मिलता है। आईपीएस डिस्प्ले में आपको तकरीबन हर मोबाइल में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता, लेकिन इस मोबाइल फ़ोन के अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मौजूद है। और इसकी बैटरी की बात करें तो बैटरी 5000 mAh है। इजीली आप एक दिन इस मोबाइल फ़ोन को चार्ज करके चला सकते हैं। अगर चार्जर की बात करें तो चार्जर इसका 18 वाट का कम है। कम से कम इस मोबाइल फ़ोन में 33 वाट का चार्जर देना चाहिए। 18 वाट को हम फास्ट चार्जर नहीं कहेंगे 2025 में, कम से कम इस मोबाइल फ़ोन में 33 वाट का फास्ट चार्जर होना चाहिए था। तो अगर इसके कैमरा क्वालिटी की बात करें तो कैमरा क्वालिटी दोनों फ्रंट और बैक दोनों की अच्छी है। 2K 30 FPS पर ये वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।